ओम। आज हम खांसी से मुक्ति के लिए योग बता रहे हैं। तो सबसे पहले गहरा लंबा सांस लेकर 10 सेकंड सांस लेंगे और छोड़ते हुए 20 सेकंड सिंहासन का उपयोग करेंगे। इस क्रिया को 12 बार करना है। अब क्या करते हैं, शंख मुद्रा बनाते हैं, बाएं हाथ के अंगूठे को 4 उंगलियों से बंद कर लेते हैं। फिर इस तरह से मुट्ठी बना के करेंगे और सिंहासन करेंगे, सींग से उज्जाई परिणाम करेंगे। तो 10 सेकंड आवाज लेते हुए करेंगे और छोड़ते हुए भी आवाज करेंगे। ऐसा 20 बार करेंगे तो आपको